Namaskar. Namaskar. How are you all, my dearly beloved brothers and sisters, sons and daughters? मेरे प्यारे भाइयों बहनों बेटे बेटियों आप सब कैसे हो? And to all of you who are watching this program, a blessed Christmas. इस कार्यक्रम को देखने वाले सभी जनों को बड़ा दिन मुबारक हो. All the world consider this date to be the birth date of the Lord Jesus Christ. सारा संसार इस दिन को यीशु मसीह का जन्मदिन मानता है. That's what church tradition says. कलीसिया की परंपरा भी यही कहती है. So even those who are not Christians. तो जो लोग मसीही नहीं हैं वो भी. They all get into the festive mood of the season. वो सब इस उत्सव के खुशी में शामिल हो जाते हैं. If you look at Christian homes, you will see them hanging stars of light. अगर आप ईसाइयों के घर को देखोगे तो उसमें लोग तारों को लटकाते हैं और उसमें बत्ती जलाते हैं. Even the businesses, they will all start selling stars and Christmas trees and all the stuff. और अगर आप दुकानों को देखोगे तो वो सभी लोग तारों को और क्रिसमस के पेड़ों को बेचने लगते हैं. And if you go to some big malls, you may hear the music of Christmas. और अगर आप बड़े बड़े मॉल में जाते हो तो आप देखते हो कि वहाँ पे क्रिसमस के जो गीत है वो बजते हैं. And to most non-Christians, it is just another holiday. लेकिन कई गैर ईसाइयों के लिए ये बस एक छुट्टी का दिन है. But to the many who know that Christmas signifies the birth date of the Lord Jesus. लेकिन वो लोग जो जानते हैं कि क्रिसमस का दिन यीशु मसीह का जन्मदिन है. I want to pose a question to you. मैं आपसे एक प्रश्न पूछना चाहता हूँ. Is there any significance to the birth of this baby Jesus? क्या बालक यीशु मसीह के पैदा होने का कोई महत्व है? Firstly, it is not an ordinary baby. पहली बात ये है कि ये कोई साधारण सा बच्चा नहीं है. When I was born, there was nothing significant about it. जब मेरा जन्म हुआ तो उसका कोई महत्व नहीं था. The whole world doesn't celebrate my birthday. पूरा संसार मेरा जन्मदिन नहीं मनाता. I'm sure you can say that for yourself too. मैं विश्वास करता हूँ कि आप भी अपने बारे में यही कहेंगे. But the baby Jesus is not an ordinary baby. लेकिन यीशु मसीह कोई साधारण से बच्चे नहीं थे. He is God himself. वो स्वयं परमेश्वर थे. What? God? क्या परमेश्वर? You may be very surprised by this. आप शायद इससे बहुत ही चौंक गए होंगे. Let me share one secret with you. मैं आपको एक रहस्य बताऊंगा. There is a book in the Bible called First Timothy. बाइबल में एक किताब है जिसका नाम है पहला तिमथी. In chapter 3 in verse 16 it says so beautifully like this. उसके तीसरे अध्याय के 16वें वचन में बहुत सुंदर रूप से बताया गया है. The invisible God was seen by angels. उस अदृश्य प्रभु को स्वर्गदूतों ने देखा था. The God who cannot be seen at all. वो परमेश्वर जिन्हें कोई नहीं देख सकता. Finally, even the angels in heaven got to see him in the form of a baby called Jesus. अंत में स्वर्ग के जो स्वर्गदूत थे वो भी यीशु मसीह को देख पाए एक छोटे से बच्चे के रूप में. How is that possible, you may ask? आप पूछ सकते हैं कि ये कैसे मुमकिन है? This is called the mystery of godliness. यही प्रभुत्व का रहस्य है. God manifests in the flesh. प्रभु देहधारी हुआ. About 700 years before the baby Jesus was born. यीशु मसीह के जन्म होने से 700 साल पहले. There's a prophet called Isaiah who predicted like this. यशायाह नामक एक भविष्यवक्ता थे जिन्होंने ये भविष्यवाणी की थी. A virgin shall give birth to a son, and he shall be called Emmanuel, God with us. एक कुमारी गर्भवती होगी और एक पुत्र को जन्म देगी और उसका नाम इमानुएल रखा जाएगा जिसका अर्थ है प्रभु हमारे साथ है. Look at the beauty of the name of the baby Jesus. प्रभु यीशु मसीह के नाम की सुंदरता को देखिए. Emmanuel, God with us. इमानुएल प्रभु हमारे साथ है. The God who cannot be seen by anyone. वो अदृश्य प्रभु जिसे कोई नहीं देख सकता. Even the angels in heaven could not see him. स्वर्ग के स्वर्गदूत भी उन्हें नहीं देख पाते थे. Why is it not possible? ये अनहोना क्यों है? First Timothy chapter 6 verse 15 and 16 says. पहला तिमथी 6 उसका 15 और 16 वचन कहता है. The almighty great potentate God dwells in unapproachable light. वो सर्वशक्तिमान महान परमेश्वर अगमय ज्योति में रहता है. No one can approach that light.
कोई भी उस रोशनी के सामने जा नहीं सकता। इवन इन द हिंदू शास्त्रास इट सेज गॉड इज लाइट। हिंदू शास्त्रों में भी ये लिखा गया है कि प्रभु ज्योति है। इट्स नॉट जस्ट लाइट बट अनअप्रोचेबल लाइट। ये सिर्फ ज्योति नहीं लेकिन ऐसी एक ज्योति जिसका कोई भी सामने नहीं जा सकता। दैट लाइट इज सो ब्राइट ग्लोरियस एंड कंज्यूमिंग फायर। वो रोशनी बहुत ही प्रकाशमय है, सामर्थी है और भस्म करने वाली अग्नि के समान है। एंड दिस इनविजिबल गॉड took on human flesh to be with us। ये अदृश्य प्रभु देहधारी हुए ताकि वो हमारे साथ जी सके। This is the mystery of Christmas। यही क्रिसमस का रहस्य है। The mystery of the birth of the baby Jesus। यीशु मसीह के जन्म होने का जो रहस्य है वो यही है। The invisible God wants to live with humans। वो अदृश्य प्रभु इंसानों के साथ जीना चाहते हैं। But how can that be done? पर ये कैसे हो सकता है? So he took on human flesh। इसीलिए वो देहधारी हुए। He took on human form। उन्होंने मनुष्य का रूप धारण किया। So that he can live among us। ताकि वो हमारे साथ वास कर सके। And living among us, the Bible says he went about doing good। बाइबल बताती है कि जब वो हमारे साथ वास करते थे तो वो भले काम करते रहते थे। Acts chapter 10 verse 38 says। प्रेरितों का काम 10 का 38वां वचन कहता है। He went about doing good, healing all those who were sick and delivering all people from demonic oppression। वो भलाई करता और सबको जो शैतान से सताए हुए थे अच्छा करता फिरा क्योंकि परमेश्वर उसके साथ था। So during the 3.5 years of the life of the Lord Jesus। तो यीशु मसीह के जीवन के 3.5 साल के दौरान He went around all over the land of Israel to heal the people and to set them free from demonic oppression। वो पूरे इजराइल में चलते फिरते रहते थे और भलाई करते थे और शैतान से सताए हुए लोगों को भी अच्छे करते रहते थे। But just simply doing that does not get rid of the problem permanently। सिर्फ ऐसे करने से कोई भी समस्या का अनंत हल नहीं मिलता। What is the root cause for sicknesses? बीमारियों का जड़ क्या है? Sin। पाप। What is the root cause for demonic oppression in our lives? हमारे जीवन में शैतान के सताने का जो जड़ है वो कहाँ से है? Sin। पाप। So the Lord Jesus Christ decided to deal with the root cause। तो प्रभु यीशु मसीह ने ये निर्णय किया कि इसे जड़ से ही निकाल दें। How did he do that? उन्होंने ये कैसे किया? By dying for our sins। हमारे पापों के लिए मरने के द्वारा। When he died on the cross। जब वो क्रूस पर मरे। 1 John chapter 3 verse 8 says। पहला योना 3:8 कहता है। All the power of the devil over our lives have been broken। हमारे ऊपर शैतान के सारे काम नाश हो गए हैं। The devil's power over sicknesses, over demonic oppression, over sin have been broken over our lives। हमारे जीवन के ऊपर से शैतान का जो प्रभाव था हमारे बीमारियों के ऊपर, हमारे शैतानी बंधनों के ऊपर और पाप के ऊपर वो सारे तोड़े गए हैं। For this purpose, the Lord Jesus was born। इसीलिए यीशु मसीह का जन्म हुआ था। Why was he born? वो क्यों जन्मे थे? Born to die for us। वो जन्मे ताकि हमारे लिए मर सके। Everybody in this world they born to live forever and ever if possible। इस संसार में जो भी पैदा होते हैं वो इसलिए पैदा होते हैं ताकि वो हमेशा के लिए जीवित रहे अगर ये मुमकिन हो। Even when a person is 90 years old and very sick, they still want to get medical treatment to live longer। अगर एक व्यक्ति 90 वर्ष का भी हो जाता है और बहुत बीमार भी होता है तो भी वो हर सुविधा को प्राप्त करना चाहता है ताकि वो और ज्यादा जीवन व्यतीत कर सके। Nobody likes to die, no matter how old they are or how sick they are। चाहे कितने बुजुर्ग क्यों ना हो या कितने बीमार क्यों ना हो, कोई भी मरना नहीं चाहता। But look at the Lord Jesus। लेकिन प्रभु यीशु मसीह को देखिए। He was born to die। वो पैदा इसलिए हुए ताकि वो मर सके। He was born to die for us। वो इसलिए पैदा हुए ताकि हमारे लिए मर सके। He took our place that we may live forever and ever in the heavenly kingdom। उन्होंने हमारी जगह इसलिए ले ली ताकि हम निरंतर अनंत काल के लिए स्वर्ग राज में वास कर सकते हैं और जी सकते हैं। And to all those who believe in him,
He gives the power to become His children. और जो भी उन पर विश्वास करता है, उन्हें प्रभु ये अधिकार देते हैं कि वो उनके बच्चे बन जाएं. To all those who believe in Him, He gives them the power to live eternally in the heavenly realm. और जो भी उन पर विश्वास करते हैं, उन सभी को प्रभु ये सामर्थ देते हैं कि अनंत काल के लिए स्वर्गीय स्थानों में उनके साथ वास कर सके. To all those who believe in Him, though they die physically, when He comes back again, they'll be resurrected to live forever with Him. और जो भी उन पर विश्वास करते हैं, चाहे वो इस संसार में मर भी जाए, जब परमेश्वर फिर से आएंगे, वो फिर से जी उठेंगे और परमेश्वर के साथ अनंत काल के लिए जिएंगे. Do you want these blessings in your life? क्या आप इन आशीषों को अपने जीवन में चाहते हैं? On this very blessed day of Christmas, the Lord Jesus Christ can be born in your heart today. इस बड़े दिन के आशीषित दिन पर प्रभु यीशु मसीह आपके जीवन में भी जन्म ले सकते हैं. You can have all your sins forgiven you and have eternal life by accepting Jesus Christ as your personal savior. अगर आप प्रभु यीशु मसीह को अपना निजी उद्धारकर्ता मान लेते हैं, तो आपके सारे पाप माफ हो जाएंगे और आपको अनंत काल का जीवन मिल जाएगा. Do you want this blessing? क्या आप इस आशीष को चाहते हैं? If you want, please get up from your chairs and your sofas and kneel down right now. अगर आप चाहते हैं तो अपने कुर्सियों से और अपने सोफाओं से उठ जाइए और घुटने टेक लीजिए. Do you want your sins to be forgiven you? क्या आप चाहते हैं कि आपके पाप माफ किए जाएं? Do you want to accept the Lord Jesus as your personal savior? क्या आप प्रभु यीशु मसीह को अपना निजी उद्धारकर्ता स्वीकार करना चाहेंगे? So that you can be set free from the power of the devil over your lives. ताकि आप शैतान के उन सारे सामर्थ को जो आपके ऊपर है, उससे छुटकारा प्राप्त कर सके. Take your right hand and you put on your heart now. अपना दाहिना हाथ उठाइए और अपने हृदय में रखिए. This is the first time you are making this decision. आप ऐसा एक निर्णय बिल्कुल पहली बार ले रहे हैं. I'm going to pray a prayer of blessing over your lives now. मैं आपके जीवन के ऊपर आशीष का एक प्रार्थना अभी करूंगा. Please repeat this prayer after me. आप मेरे पीछे पीछे दोहराइए. Dear Lord Jesus. प्रिय प्रभु यीशु. I believe you are the true living God. मैं विश्वास करता हूँ कि आप ही सच्चे और जीवते प्रभु हैं. I believe you came to die for my sins. मैं विश्वास करता हूँ कि आप मेरे पापों के लिए मरने के लिए आए थे. I believe you died for my sins. मैं विश्वास करता हूँ कि मेरे पापों के लिए आप मरे. I believe you rose from the dead to give me eternal life. मैं विश्वास करता हूँ कि आप मृतकों से जी उठे ताकि मुझे अनंत काल का जीवन मिल सके. I believe you are the true living God. And the soon coming king. मैं विश्वास करता हूँ कि आप सच्चे और जीवते प्रभु हैं और आप वो राजा हैं जो बहुत जल्दी आने वाले हैं. Lord Jesus. प्रभु यीशु. Forgive me of my sins. मेरे सारे पापों को माफ कर दीजिए. I repent from my sins. मैं अपने पापों से मन फिराता हूँ. I invite you to come into my life. मैं चाहता हूँ कि आप मेरे हृदय में आइए. I invite you as my God and as my savior. मैं आपको अपना प्रभु और उद्धारकर्ता मानता हूँ. Thank you, Lord Jesus, for coming into my life. धन्यवाद प्रभु यीशु मेरे जीवन में आने के लिए. From this day onwards, I will only serve you as the only true living God. आज से हमेशा के लिए मैं सिर्फ आपकी सेवा करूँगा, क्योंकि आप ही सच्चे प्रभु हैं. Thank you for giving me the power today to become your child. आपके बच्चे बनने के लिए ये जो सामर्थ्य आपने दिया है, उसके लिए धन्यवाद. I receive you by faith into my life. मैं विश्वास के साथ आपको अपने जीवन में स्वीकार करता हूँ. Amen. Amen. Dear Lord Jesus, I ask you to bless your dear son and daughter right now. प्रिय प्रभु यीशु मसीह, मैं चाहता हूँ कि आप अपने बेटे और बेटियों को अभी आशीष दीजिए. Thank you for sprinkling your blood upon their lives. अपने लहू को इनके ऊपर छिड़कने के लिए धन्यवाद. Thank you for redeeming them by your precious blood. अपने अनमोल लहू से इन्हें छुड़ाने के लिए धन्यवाद. Thank you for giving them eternal life right now. इनको अभी अनंत काल के जीवन देने के लिए धन्यवाद. I pray let all the curses of sins and the generational curses in their lives be broken right now. मैं प्रार्थना करता हूँ कि पाप के सारे श्राप और सारे पारंपरिक पाप इनके जीवन से इसी वक्त तोड़ दिए जाए. This day onwards, Lord, hold their hands and lead them successfully and victoriously.
प्रभु आज के दिन से इनके हाथों को पकड़कर इन्हें विजय की ओर ले जाइए। In the name of the Lord Jesus Christ, I bless them. प्रभु यीशु मसीह के नाम से मैं इनको आशीष देता हूँ। Amen. Amen. My dearly beloved sons and daughters. मेरे प्यारे बेटे और बेटियाँ। Today is a special day in your life. आज आपके दिन में एक बहुत ही खास दिन है। Today the Lord Jesus is born in your life. आज प्रभु यीशु मसीह ने आपके जीवन में जन्म लिया है। This is a special Christmas for you personally. ये आपके लिए व्यक्तिगत रूप से एक बहुत ही खास बड़ा दिन है। Go to a good church near your home. अपने घर के पास एक अच्छी कलीसिया में जाइए। And tell the pastor what great things God has done for you through this program. और उस पासबान को बताइए कि इस कार्यक्रम के द्वारा प्रभु ने आपके जीवन में क्या महान काम किया है। God bless you all till we meet again in the new year. प्रभु आप सबको आशीष दे, हम नए साल में मिलेंगे। नमस्कार। नमस्कार।